हेलो फ्रेंड्स, राधा वल्लभ श्री हरिवंश। आज मैं बच्चों के लिए ये जिंजर कैंडी बनाने जा रही हूँ। और ये कोल्ड बच्चों को हो जाता है और कोल्ड कफ के लिए ये बहुत ही लाभदायक होती है। तो बच्चों के लिए खांसी वगैरह जो हो जाती है हल्की फुल्की, तो इसको खाने से इसमें बहुत आराम मिलता है। तो ये है अदरक है, इसको मैं छील कर इसको धुल लिया है साफ़ करके। इसको मैं छील कर और इसको ग्राइंड कर लूँगी। ये हल्दी जो पिसी हुई होती है मार्केट से, तो वो मालूम सही नहीं होती है, तो ये मैंने कच्ची वाली हल्दी ये डालनी है, इसी में साथ में ग्राइंड कर लूँगी। और ये है गुड़। तो अब मैं इसको पहले अदरक को छीलती हूँ और उसके बाद में मम्मी क्या बना रही हो? मैं गैस करो क्या बना सकती हूँ, बताओ। क्या है ये? मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा। आज आपने क्या कहा था? आपको खांसी हो रही है। तो मैं आपके लिए ये जिंजर कैंडी बना रही हूँ। ओह, तो सो इसको यमी। आप रोज खाना ना, और बहुत यमी भी है। और आपको सर्दी जुकाम भी नहीं होगा इसको खाने से, और खांसी भी सही। इसको मैं पानी में डाल के देखूंगी, देखते हैं ये हमारी हो गई या नहीं हो गई, गोली बनने गई या नहीं बनने गई। ये देखिए थोड़ी ये बना दी है हमने। ये देखो, आपको चाहिए? देखो हाँ। कैसी लग रही है? बहुत यम्मी। वाओ, ये हमने घी लगा दिया है और ये बॉल ये देखो बन गई है। ये बना के ये बच गया था, तो इसको मैं बॉल की फॉर्म में रख दूंगी बना के। ये देखिए इसका। ये देखिए मैंने जिंजर कैंडी